मूवी और कार्टून के लिए वॉइस इफेक्ट कुछ इस तरह के शूट होते हैं। आइए देखते हैं कुछ ऐसे ही वीडियोस। दिल धड़कने की आवाज़ कुछ इस तरह का शूट होता है। पहाड़ में बम फूटने की आवाज़ कुछ इस तरह का शूट होता है। आइए इसे स्लो मोशन में सुनते हैं। बादल गरजने की आवाज़ कुछ इस तरह का शूट होता है। ये घोड़ा घास चर रहा है, इसकी वॉइस इफेक्ट कुछ इस तरह का शूट होता है। जब घोड़ा दौड़ता है तो कुछ इस तरह का आवाज आता है। ये इफेक्ट कुछ इस तरह का ही शूट होता है। ये बारिश आपको असली लगती होगी, लेकिन ये कुछ इस तरह का शूट होता है।